Assalamu alaikum, dear students. Welcome to the slate class of physics. As you know that we are doing the chapter of kinematics, and in the previous videos we have completed the concept of distance and displacement, speed and velocity, right? Distance is a scalar quantity, displacement is a vector quantity, and the sign of displacement depends upon the position of an object, not the direction of motion, right? Similarly, speed is a scalar quantity and velocity is a vector quantity, and sign is associated with the vector quantity. The sign of velocity explains the direction of motion of an object, right? So here we have to move on the graphs of distance, displacement, speed and velocity with respect to time, right? But we have to make it easy for us. Humne apne aap ke liye troubles create nahi karni, humne aasani create karni hai, so that we think we should approach the question in a way ke hume aasan lage, right? For that I have selected a very easy question for you, right? So in this question there is a situation in which a person is moving, and we have to draw the corresponding graphs: displacement time graph, distance time graph, speed time graph and velocity time graph, right? So the statement of question is Gru travels. Now who is Gru? Gru is a main cartoon character of Despicable Me. So just to make things interesting and more appealing, main thode se isme aapko pata hai graphics add karta rehta hu. Gru travels a distance of 8 meters to right in 2 seconds. Then he remains at rest for 1 second and then travels at speed of then travels 12 meters to left in 6 seconds. Now if you have a look at his journey, he is starting his journey from this point. Here the displacement is 0. So I will call this point the reference point of his journey. Matlab ye apna journey yahan se start kar raha hai aur apna journey isi point par एंड करेगा या नहीं करेगा इसका कोई हमें नहीं है. तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि मीन पोजीशन से या स्टार्टिंग पॉइंट से राइट साइड वाली सारी की सारी डिस्प्लेसमेंट्स पॉजिटिव होंगी और लेफ्ट साइड वाली सारी की सारी डिस्प्लेसमेंट्स नेगेटिव होंगी, इरिस्पेक्टिव ऑफ डायरेक्शन ऑफ मोशन. सो ग्रू ट्रेवल्स अ डिस्टेंस ऑफ 8 मीटर्स इन 2 सेकंड्स. कैन यू कैलकुलेट हिज स्पीड? स्पीड इज डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम. Distance is 8 meters and time is 2 seconds na. So for the first part of journey his speed is 8 divided by 2, that is 4 meters per second. Now then he remains at rest for 1 second. Rest par hai to rest ka matlab hai uski velocity 0 hogi aur distance na increase karega na hi reduce karega. And then 12 meters to left. Pehle direction kya thi? Firstly, direction was right, and now the direction is towards left in 6 seconds. So what is his speed for the last part of journey? Speed is distance over time. Distance is 12, speed time is 6. So speed is coming out to be 2 meters per second, right? So let's depict his journey on this diagram. So firstly, he is moving a distance of 8 meters towards right. So स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करेगा, 8 मीटर का डिस्टेंस मूव करेगा टुवर्ड्स राइट हैंड साइड, और किस टाइम पर यहां पर पहुंचेगा? ही विल रीच हियर एट टाइम इज इक्वल टू 2 सेकंड्स. नाउ ही इज एट रेस्ट एट दिस पॉइंट फॉर हाउ मच टाइम? ही इज एट रेस्ट हियर फ्रॉम टी इज इक्वल टू 2 टू टी इज इक्वल टू 3 सेकंड्स, बिकॉज उसने 1 सेकंड का रेस्ट किया. सो टी इज इक्वल टू 2 सेकंड से टी इज इक्वल टू 3 सेकंड्स पर ये यहां पर रेस्ट करेगा. एंड देन ही ट्रेवल्स टू लेफ्ट इन 6 सेकंड्स. अब 12 मीटर्स टुवर्ड्स लेफ्ट ट्रेवल करेगा, तो इसका मतलब ये है कि ये अपना जर्नी एंड करेगा एट द लेफ्ट साइड ऑफ हिज स्टार्टिंग पॉइंट. ठीक है, तो इसने इस साइड पर कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? 12 मीटर्स. सो नाउ दिस इज हिज एंडिंग पॉइंट, यहां पर इसका जर्नी एंड हो रहा है. दिस वॉज द स्टार्टिंग पॉइंट जहां पर डिस्प्लेसमेंट 0 थी, और यहां पर इसका एंडिंग पॉइंट है. यहां पर डिस्प्लेसमेंट क्या होगी? इस पॉइंट पर डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट हेयर वुड बी 8 माइनस 12 विच इज माइनस 4 मीटर्स. अच्छा, अब मैंने आपको प्रीवियस क्लास में डिस्प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया था नंबर लाइन्स.
ठीक है, मैंने कहा था जिस पॉइंट पर डिस्प्लेसमेंट जीरो होती है जनरली दैट इज स्टार्टिंग पॉइंट, वहां पर आप कह लें कि नंबर लाइन का जीरो लाई कर रहे हैं। नंबर लाइन पे एक तरफ सारे पॉजिटिव नंबर और दूसरी तरफ सारे नेगेटिव नंबर्स होते हैं। सो उस कॉन्सेप्ट के हिसाब से अब इसकी डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव आ रही है, इसका मतलब है ही इज एंडिंग हिज जर्नी एट डिस्प्लेसमेंट ऑफ माइनस एंड -4 meters, एंड दिस माइनस मीन्स ही स्टार्ट एंडिंग हिज जर्नी एट लेफ्ट साइड ऑफ हिज स्टार्टिंग पॉइंट, राइट। सो व्हाट इज द टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ग्रुप? टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज 8 + 12, विच इज 20 meters, राइट। सो डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज इक्वल टू 8 + 12, विच इज 20 meters। एंड वॉट अबाउट हिज डिस्प्लेसमेंट? डिस्प्लेसमेंट इज -4, विच मीन्स 4 meters टूवर्ड्स द लेफ्ट ऑफ हिज स्टार्टिंग पॉइंट। नाउ हमने सारे के सारे जर्नी को इस डायग्राम के ऊपर तो रिप्रेजेंट कर दी है, बट वी हैव टू रिप्रेजेंट ऑल ऑफ दिस इंफॉर्मेशन ऑन अ ग्राफ। और कितने ग्राफ्स चाहिए आपको? 4 ग्राफ्स चाहिए। डिस्टेंस टाइम ग्राफ, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, स्पीड टाइम ग्राफ एंड वेलोसिटी टाइम ग्राफ। सो फर्स्ट ग्राफ वी हैव इज डिस्टेंस टाइम ग्राफ। सो जब ग्रू ने जर्नी स्टार्ट किया, हिज डिस्प्लेसमेंट वॉज, हिज डिस्टेंस वॉज जीरो, डिस्प्लेसमेंट भी जीरो थी। अच्छा, तो इसने अपना जर्नी स्टार्ट किया, हिज डिस्प्लेसमेंट इज जीरो। इन हाउ मच टाइम ही इज कवरिंग अ डिस्टेंस ऑफ 8 meters? इन 2 seconds ही इज कवरिंग डिस्टेंस ऑफ 8 meters। तो 2 seconds में 8 meters डिस्टेंस ट्रेवल करके ही विल रीच एट दिस पॉइंट। नाउ ही विल रेस्ट एट दिस पॉइंट। इस पॉइंट पे रेस्ट करेगा, कितने टाइम के लिए रेस्ट करेगा? जस्ट फॉर 1 सेकेंड, ठीक है। तो रेस्ट करेगा तो उसका मतलब है ना डिस्टेंस इंक्रीज होगा ना डिस्टेंस डिक्रीज होगा, इट विल रिमेन 8 मीटर। एंड देन ही ट्रेवल्स अ डिस्टेंस ऑफ 12 मीटर्स इन फर्दर 6 सेकेंड्स। सो 12 मीटर्स का डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, 8 से 12 ज्यादा इज 20। सो हिज ओवरऑल डिस्टेंस विल बी 20 एंड दैट विल बी कंप्लीटेड इन 9 सेकेंड्स। तो पॉइंट प्लेस होगा यहां पर, राइट। सो टू कंप्लीट दिस डिस्टेंस टाइम ग्राफ यू विल ज्वाइन ऑल दीज पॉइंट्स विद द हेल्प ऑफ स्ट्रेट लाइंस, 1, 2 एंड दिस इज द थर्ड लाइन। राइट, सो दिस ग्राफ इज शोइंग डिस्टेंस टाइम ग्राफ ऑफ हिज जर्नी। नाउ मूविंग ऑन टू डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, द स्टार्टिंग डिस्प्लेसमेंट इज ऑलवेज जीरो। देन इन फर्स्ट 2 सेकेंड्स ही कवर डिस्प्लेसमेंट ऑफ 8 मीटर्स ना, सो पॉइंट विल बी प्लेस हेयर। फॉर द नेक्स्ट 1 सेकेंड ही इज एट रेस्ट। तो यहां तक तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ और डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बिल्कुल ही सेम है। नाउ एज ही टर्न्स हिज डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट टू रिड्यूस, जब ये यहां से टर्न लेगा और वापस स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ आएगा तो इसकी डिस्प्लेसमेंट इस पॉइंट पर जीरो हो जाएगी, और जब इस पोजिशन को क्रॉस करके और आगे चला जाएगा तो इसकी डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव हो जाएगी। नाउ नेगेटिव जस्ट मीन्स दैट ही हैज क्रॉस्ड हिज स्टार्टिंग पॉइंट एंड ही इज एट द लेफ्ट ऑफ हिज स्टार्टिंग पॉइंट। सो 8 से 12 meters towards left का मतलब ये है 8 - 12 करेंगे एंड हिज डिस्प्लेसमेंट इज कमिंग आउट टू बी -4। सो इन 9 seconds ही इज रीचिंग दिस पॉइंट। टू कंप्लीट द ग्राफ यू विल ज्वाइन ऑल दीज लाइंस वंस अगेन। डिस्प्लेसमेंट ऑफ 8 मीटर्स इन 2 सेकेंड्स, देन डिस्प्लेसमेंट ऑफ 0 in 1 second बिकॉज ही इज एट रेस्ट, एंड देन ही इज मूविंग बैक टूवर्ड्स हिज स्टार्टिंग पॉइंट एंड ही क्रॉसेज हिज स्टार्टिंग पॉइंट एंड रीचेज द लेफ्ट इन फर्दर 6 सेकेंड्स, राइट। अच्छा, अब आप ग्राफ से रीड करें कि ऐसा कौन सा टाइम था जिस टाइम पर वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से दोबारा पास किया था। स्टार्टिंग पॉइंट पर डिस्प्लेसमेंट कितनी है? तो डिस्प्लेसमेंट एट स्टार्टिंग पॉइंट है जीरो। तो जब वो अपनी मेन पोजिशन से दोबारा पास किया जहां पर डिस्प्लेसमेंट जीरो है, दैट टाइम इज 7 सेकेंड्स। सो टी इज इक्वल टू 7 सेकेंड्स पर उसकी डिस्प्लेसमेंट एक बारी जीरो हुई थी। इसका मतलब है कि आप सारी की सारी इंफॉर्मेशन को ग्राफ पे इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
Now we have to draw speed time graph and velocity time graph. So for speed time graph, the speed for first 2 seconds is 4 meters per second, then he's at rest, and then the speed is 2 meters per second, right? So for first 2 seconds, his speed is 4 meters per second. So for first 2 seconds, speed is 4 meters per second. And then his speed is zero because he's at rest for 1 second. लाइन थोड़ी सी ऊपर शो कर रहा हूं ताकि ग्राफ में रीडेबल हो. एंड देन हिज स्पीड फॉर द लास्ट पार्ट ऑफ जर्नी इज 2 meters पर सेकेंड अंटिल ही एंड्स हिज जर्नी एट इज इक्वल टू 9 seconds. ठीक है, सो मैं इस लाइन को जैसे ज्वाइन करूंगा आई विल गेट द वैल्यू ऑफ इन फैक्ट द ग्राफ ऑफ स्पीड टाइम. सो दिस इज स्पीड टाइम ग्राफ. अच्छा, अब बच्चे पूछते हैं कि यहां पर ग्राफ को एंड कैसे करना है. आप ग्राफ को ऐसे ही छोड़ सकते हैं. अगर आपने एंड भी करना है तो आप यहां पर सॉलिड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, डॉटी लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, उसके मार्क्स डिडक्ट नहीं होंगे, राइट? अच्छा, स्पीड नेगेटिव में नहीं जा रही. वाई? बिकॉज स्पीड इज अ स्केलर क्वांटिटी. स्केलर क्वांटिटी के साथ साइन एसोसिएटेड नहीं होता, राइट? बट टॉकिंग अबाउट वेलोसिटी, फॉर फर्स्ट ऑफ पार्ट ऑफ जर्नी ही इज मूविंग टुवर्ड राइट, तो राइट साइड पर वेलोसिटी का साइन पॉजिटिव होगा. एंड फॉर दिस पार्ट ऑफ जर्नी द साइन ऑफ वेलोसिटी विल बी नेगेटिव, बिकॉज राइट साइड पर वेलोसिटी का साइन पॉजिटिव होता है और जब ऑब्जेक्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा तो वेलोसिटी का साइन नेगेटिव होगा, राइट? सो वेलोसिटी को प्लॉट करने है, वेलोसिटी फर्स्ट पार्ट ऑफ जर्नी में +4 होगी, सो फॉर फर्स्ट 2 seconds द वेलोसिटी इज 4 meters per second. Velocity is 4 meters per second. Then because he is at rest for 1 second, his velocity is 0. And for the last part of journey, because he is moving towards left, his velocity is -2 meters per second. So let's join these lines to get the final velocity time graph. So here you have your complete velocity time graph. In this way, we have completed 4 graphs. You have your distance time graph, displacement time graph, speed time graph, and velocity time graph. Right? Achha. Ab speed time graph or velocity time graph ko agar aap dhyan se dekhe, all the lines here are horizontal lines. जितनी भी लाइंस हमने ड्रॉ की हैं, ऑल दीज लाइंस आर हॉरिजॉन्टल लाइंस, और हॉरिजॉन्टल लाइंस शो कर रही हैं कि इसका ग्रेडियंट जो है वो जीरो है. द नेक्स्ट क्लास यू विल गेट टू नो कि इट हैज जीरो एक्सेलरेशन. इसका मतलब ये होता है, मैं आपको नेक्स्ट क्लास से पहले बता देता हूं, कि ना स्पीड इंक्रीज हो रही है ना स्पीड डिक्रीज हो रही है, रादर ही इज ट्रेवलिंग एट कॉन्स्टेंट स्पीड. सो अभी जो हमने क्वेश्चन किया है इसमें ऑब्जेक्ट की स्पीड जो थी थ्रू आउट कॉन्स्टेंट स्पीड या कॉन्स्टेंट वेलोसिटी थी. अच्छा, इस पॉइंट पर यह हुआ कि स्पीड इज रिड्यूस्ड फ्रॉम जीरो, फ्रॉम 4 meters per second टू जीरो इन नो टाइम. प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन सिर्फ हम एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन को यहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि विद इन नो टाइम स्पीड रिड्यूस फ्रॉम 4 to 0. असल में इट विल टेक सम टाइम टू कम टू रेस्ट, राइट? सो हेयर आर सम फीचर्स ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ एंड डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, इंक्लूडिंग द ग्रेडियंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस टाइम ग्राफ. ग्रेडियंट ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ विल गिव यू द वैल्यू ऑफ स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट. ग्रेडियंट ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ किसके इक्वल होता है? स्पीड के इक्वल होता है. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप फर्स्ट पार्ट ऑफ जर्नी में स्पीड फाइंड करने में इंटरेस्टेड हैं, तो आप जरा 2 पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स लिखें. एक कोऑर्डिनेट मैंने लिखा 0 और 0, दूसरा कोऑर्डिनेट मैंने लिखा 2 और 8. अगर आप इन 2 कोऑर्डिनेट्स को यूज करते हुए ग्रेडियंट फाइंड आउट करेंगे, दैट ग्रेडियंट विल बी इक्वल टू y2 - y1 / x2 - x1, राइट?
that will be 8 minus 0 divided by 2 minus 0. The answer is coming out to be 4 meters per second. And that is the value of speed. That is the value of speed for first 2 seconds. Right? Is line ka gradient, is line ki steepness, ye horizontal line hai. Is line ki steepness nahi hai, iska gradient 0 hai. Iska matlab hai, is part of journey mein speed kitni hai? 0 hai, jo ke yahan par show ho rahi hai. Ye 0 speed show ho rahi hai. Aur uske baad is line ki steepness comparatively kam hai. Agar aap iska gradient find out karenge, you will get to know ke iska gradient aa raha hai 2. So iska matlab hai, last part of journey ke liye the speed is 2 meters per second and that is constant. Aur straight line ka gradient to hota bhi constant hai. Right? Achha. Now, what does the area under speed time graph gives? Area under speed time graph gives the value of distance traveled. So area under the speed time graph is equal to total distance traveled. Right? Agar aap first part ka area find out karenge, that is 4 multiplied by 2, ye distance aa raha hai 8 meters. Aur last part ka area find out karenge, that is 6 multiplied by 2, wo distance aa raha hai aapke paas 12 meters. क्या यही टोटल डिस्टेंस ट्रैवल नहीं था? 8 प्लस 12 इज इक्वल टू 20 मीटर्स, राइट? सो बाय फार वी नो दैट ग्रेडियंट ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ विल गिव यू द वैल्यू ऑफ स्पीड एंड एरिया अंडर स्पीड टाइम ग्राफ विल गिव यू द वैल्यू ऑफ डिस्टेंस ट्रैवल बाय द ऑब्जेक्ट, राइट? सो नाउ व्हाट डज द ग्रेडियंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ इक्वल टू? आप लिखेंगे ग्रेडियंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ इज इक्वल टू वेलोसिटी. याद रखना, डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है, वेलोसिटी भी वेक्टर है. तो वेक्टर क्वांटिटी का ग्रेडियंट भी वेक्टर क्वांटिटी दे रहा है. और पहले डिस्टेंस स्केलर था और स्पीड भी स्केलर थी. स्केलर क्वांटिटी का ग्रेडियंट स्केलर क्वांटिटी आ रही थी. हियर द ग्रेडियंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ इज गिविंग यू द वैल्यू ऑफ velocity, right? कैसे? कोई दो पॉइंट्स कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं. वंस अगेन मैं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट लिखता हूं. इस पॉइंट का जो आपके पास कोऑर्डिनेट आ रहा है वो है 3 अलोंग विद 8 और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट आ रहा है आपके पास 9 अलोंग विद 0. ठीक है, लेट्स फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ ग्रेडियंट. वी विल से दैट वेलोसिटी इज इक्वल टू ग्रेडियंट एंड दैट इज इक्वल टू y2 - y1. 8 minus 0 divided by 3 minus 9. Right? 3 minus 9. Okay, the last coordinate is 9 corresponding to y-axis ki value minus 4. We have minus 4 substitute kar dete. So, this is further coming out to be 12 divided by minus 6. That is minus 2 meters per second. So gradient is equal to minus 2 meters per second. Is minus sign ka kya matlab hai? Is minus sign ka matlab ye hai ki object is traveling towards left. Right? And area under displacement time graph will give you the value of nothing. Displacement time graph ke area se kuch nahi aayega. Gradient will give you the value of velocity. Now come to this next graph, this velocity time graph. Area under velocity time graph will give you the value of displacement. Lekin this is a bit technical. First part ka area find out karenge. This will be 2 multiplied by 4. 2 multiplied by 4 is 8 meters. Second part ka area find out karenge. 6 multiplied by 2. This is 12 meters. To find out net displacement, aapko areas above x-axis ko areas below x-axis mein se minus karna hai. Kaise? आप कहेंगे डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू एरियाज अबव एक्स एक्सिस. देखें 8 है, एरियाज बिलो एक्स एक्सिस कितना है 12. दोनों को माइनस करेंगे, यू विल गेट द डिस्प्लेसमेंट ऑफ माइनस 4 मीटर्स. एंड वंस अगेन दिस माइनस साइन शोज दैट ही इज एंडिंग हिज जर्नी एट द लेफ्ट साइड ऑफ हिज स्टार्टिंग पॉइंट, राइट? सो हियर वी हैव ऑल द ग्राफ्स एंड ऑल द इंफॉर्मेशन. दिस वॉज द क्वेश्चन, हमने उसको एक डायग्राम में रिप्रेजेंट किया. आपको जब भी कोई क्वेश्चन है तो आप उसकी एक रफ डायग्राम, रफ स्केच बना सकते हैं, इवन इफ यू आर अटेम्प्टिंग इन एमसीक्यू. और उससे आपके पास ग्राफ्स बनाना कंपैरेटिवली आसान हो जाए. तो हमने सारे ग्राफ्स बनाए
and we got to know ke gradient of distance time graph gives you the value of speed, gradient of displacement time graph gives the value of velocity. Area under distance time, area under speed time graph is distance, and area under velocity time graph gives you displacement. So this is the concept you will apply, and we will move on to the next topic of acceleration, and we have to attempt and see and learn more and more graphs. Abhi ye chapter start hua hai, right? So be patient and try to understand each and everything in detail. और ये ग्राफ्स आप फ्री टाइम में खुद ड्रॉ करके इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अच्छी समझ आएगी, राइट? थैंक यू.